अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज मैं आया हुआ हूँ बाजार। ये G8 मार्केट है, मरकज़ है इस्लामाबाद, ठीक है। और ये आप वो बाजार देख सकते हैं, इधर खाने वाली पॉइंट है, वो उधर बिरयानी स्पाइसी वगैरह, शावरी नान सेंटर, शाजी मिल्क शेक और भी चीज़ें। अनमोल हसीना CBSP कैपिटल तो नहीं पढ़ा, पढ़ लिया।